बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल कुकिंग विद थस। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन रैप्स। चलिए हम इंग्रेडिएंट्स की तरफ चलते हैं। हमने लेना है बोनलेस चिकन, 1 मीडियम साइज अनियन डाइस्ड, सालसा सॉस, जिंजर गार्लिक पेस्ट, सोया सॉस, रेड और ग्रीन शिमला मिर्चें यानी कि पेपर्स। तो साथ हमने लेने हैं स्पाइसेस में हमने लेनी रेड चिली पाउडर, सूखा धनिया पिसा हुआ, क्रश चिली, नमक और हल्दी। तो साथ हमारा सैलड जो हमने काट के रख लिया है रैप्स में डालने के लिए बाद में, उसमें है लेटस, टमाटो और अनियन। तो फिर आज की हमारी ये इंग्रेडिएंट्स हैं। चलिए अब हम नेक्स्ट कुक करना शुरू करते हैं। हमने प्याज को डाल लेना पैन में, उसमें तेल डाल के तो हम उसको फ्राई करेंगे जब तक कि उसका कलर गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। तो आज भी वो बच्चों की स्कूल हॉलीडेज़ हैं तो रोज़ उनकी कोई ना कोई डिमांड होती है कि माम वी वांट टू ईट समथिंग डिफरेंट। आज उनको चाहिए थे, उन्होंने कहा हमें रैप्स खाने हैं। तो मैंने कहा क्यों ना मैं अपनी बहन भाइयों के साथ रेसिपी शेयर करूं। देखिए हमारा प्याज हो चुका है गोल्डन ब्राउन। अब हमने उसमें ऐड करना है जिंजर गार्लिक पेस्ट। जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल के उसको हिलाएंगे थोड़ी देर। फिर हमने उसमें शामिल करना है टमाटो। आप चाहे तो फ्रेश टमाटो यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप यूज़ कर सकते हैं टिन टमाटो। उसको थोड़ी देर हिलाइएगा। जब आपको लगे कि टमाटो थोड़ा कुक हो चुका है तो उसमें हम डालेंगे मसाले, जिनमें चिली पाउडर, सूखा धनिया पाउडर, क्रश चिली, हल्दी और नमक। मसाले डालने के बाद हम उनको थोड़ी देर तक हिलाएंगे। जब लगे कि मसाले थोड़े उसमें पक गए तो फिर हमने उसमें डालना है चिकन डाल के उसको हिलाते रहेंगे। तकरीबन 15 से 20 मिनट में चिकन रेडी हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत छोटे क्यूब्स हमने बनवाए हैं, वेरी स्मॉल वंस। तो जब आपको लगे कि चिकन का पानी खुश्क हो चुका है उसमें, तो हम शामिल करेंगे अपनी जो काट के रखी हुई थी पेपर्स, वो ग्रीन और रेड पेपर्स। उनको हिलाते रहेंगे। और याद रखना कि जब हम कोई भी वेजिटेबल डालते हैं तो पता है वेजिटेबल अपना पानी छोड़ देती है। तो इस तरह इसलिए हमने इसको अच्छी तरह से पकाना है कि पानी जब तक खुश्क नहीं हो जाता। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, अपने बच्चों को, घर वालों को और अपने मेहमानों को खिलाना, और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि कैसी लगी आप लोगों को। अभी हमने इसमें 2 चम्मच जो हैं 2 टेबलस्पून ऐड किए हैं सोया सॉस के। तो सोया सॉस डाल के मज़ीद हम इसको 1-1.5 मिनट तक पकाएंगे। अभी आप देख सकते हैं कि हमारा पानी इसमें खुश्क हो चुका है और तकरीबन ये बिल्कुल रेडी हो चुकी है। देखें कितनी शानदार किस्म की लुक आई है इसके ऊपर। तो ये हमारी जो चिकन है वो रेडी हो चुकी है। अब हम चलेंगे अगली स्टेप की तरफ। हमने लेना है रैप्स, सैलड, चीज़, सालसा सॉस और मेयोनेज़। सैलड में हमने टमाटर और अनियन और लेटस काट के जो रखा है वो। तो नेक्स्ट रैप लेके उसके ऊपर हमने लगानी है मेयोनेज़। कुछ लोगों को मेयोनेज़ थोड़ी पसंद होती है, कुछ एक्स्ट्रा लाइक करते हैं ऊपर लगाना ना। तो क्योंकि जो वेट कॉन्शियस होते हैं उनका यही होता है कि मेरी मेयोनेज़ थोड़ी लगाना, क्योंकि इसमें बहुत फैटनिंग है। तो देखिए ये हमने इस तरह से उसके ऊपर स्प्रेड की है मेयोनेज़। तो हम इसके ऊपर चिकन लगाएंगे। अभी चिकन रखेंगे मिडल में, लेकिन चिकन उतनी रखें जिससे ईज़िली आप इसको रोल कर सकें रैप को। अगर चिकन ज़्यादा होगी या सैलड वगैरह भी ऊपर, हमें याद रखना हमने सैलड भी डालना है। तो ऐसे रोल करना है कि वो जो हमारी जो रोटी है, जो रैप है, वो फटने ना पाए। तो हम अभी इसमें डालेंगे यूं करके थोड़ा थोड़ा सैलड। सैलड डालने के बाद हम उस पर डालेंगे चीज़। तो चीज़ के बाद हम उसको रोल करेंगे। रोल करके हम उसको रखेंगे किचन फॉयल जो होता है हमारा सिल्वर फॉयल,
उसके अंदर हम रख के तो ओवन में रख देंगे। ओवन ऑलरेडी मैंने ऑन कर दिया है 160 डिग्री पे। तो अभी नेक्स्ट जो रैप है वो भी सेम वे हम यही रिपीट होगी, सेम चीज़ें जैसे मैंने आपको पहले बताई कि मेयोनेज़, फिर उसके ऊपर चिकन, फिर उसके ऊपर साल्सा सॉस, फिर हम उस पर लगाएंगे टमाटर, प्याज, लेटस और सबसे आखिर में चीज़। फिर उसको हम रोल करके फॉइल के अंदर लपेट के तो उसको रखेंगे ओवन में तकरीबन 5 से 6 मिनट तक। जब आपको लगे कि चीज़ मेल्ट हो चुकी है तो आप लोग निकाल के उसको सर्व कर सकते हैं गरम गरम सैलड के साथ, फ्राइज़, सॉस के साथ। तो ये रही हमारी आज की चिकन रैप की रेसिपी। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक द वीडियो। Thank you for watching. Take care.